बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अरूज है और शोबे के लिहाज से मैं बच्चों की डॉक्टर हूँ। मेरा ये चैनल उन लोगों के लिए है जिनके छोटे बच्चे हैं और उनको रोज़ाना के मामलात में आगाही चाहिए होती है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों की एलर्जी के बारे में। एलर्जी क्या है? जब भी हमारा मुदाफ़ियाती अमल ओवर रिएक्ट करे तो एलर्जी की सूरत इख्तियार करता है। जब भी हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यून सिस्टम किसी भी बाहर से आने वाली चीज़ से लड़ता है और इससे एलर्जी का आगाज़ होता है। इसीलिए जब भी एलर्जी की दवाई दी जाती है तो इसका काम इस रिएक्शन और इससे पैदा होने वाले केमिकल्स को रोकना होता है, जिसकी वजह से एलर्जी के अलामात आ रही होती हैं। एलर्जी की क्या क्या अलामात हो सकती हैं? अगर बच्चे को नाक और मुंह की एलर्जी है, जिसे एलर्जिक राइनाइटिस भी कहा जाता है, तो उसमें बच्चे को ज़ुकाम, छींकें और नाक, कान और मुंह में ख़ारिश हो सकती है। आँख की एलर्जी, जिसे एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस भी कहा जाता है, इसमें आँख में सुर्खी, खुश्की और शदीद ख़ारिश होती है। जिल्द की एलर्जी, जिसे स्किन एलर्जी भी कहा जाता है, इसमें जिल्द सुर्ख, खुश्क और ख़ारिश ज़दा हो जाती है और जिल्द पर धड़प्पर भी बन सकते हैं। सांस की एलर्जी, जिसे अस्थमा भी कहा जाता है, इसमें बच्चे का सांस फूलना, खांसी आना, सांस से सीटी की आवाज़ें आना, ये अलामात हो सकती हैं। खुराक की एलर्जी, जिसे फूड एलर्जी भी कहा जाता है, इसमें डायरिया या दस्त, पेट दर्द और जिल्द पर धड़प्पड़ या इससे भी ख़तरनाक अलामात हो सकती हैं। जिन चीज़ों से एलर्जी होती है उनको एलर्जेंस कहा जाता है। एलर्जेंस किस तरह किसी भी बच्चे के अंदर ट्रांसफ़र हो जाते हैं? एलर्जिन या तो सांस के ज़रिए नाक, गले और फेफड़े में चले जाते हैं या फिर जिल्द पर डायरेक्ट लगने से भी एलर्जी हो सकती है। इसके अलावा खुराक के ज़रिए भी ये जिस्म में दाखिल हो सकते हैं। वो अशिया या केमिकल या एलर्जिन जो बच्चों में एलर्जी कर सकते हैं, उनमें पोलन्स यानी पौधों और फूलों से, मोल्ड यानी नमी वाली चीज़ों में मौजूद फंगस से, डस्ट माइट यानी मिट्टी और धूल से, एनिमल प्रोटीन यानी जानवर के गोबर और जानवर के पेशाब से, फीदर जानवर के परों और बालों से, इंसेक्ट्स हशरात के काटने से, कॉकरोचेस घर में मौजूद लाल बेग से, फूड खुराक में शामिल चीज़ों से, मेडिसन यानी अद्वियात में मौजूद केमिकल से, केमिकल्स जैसे कीड़े मार स्प्रे या क्वाइल से, स्मोक यानी धुएं जिसमें ट्रैफिक का धुआं और सिगरेट, हुक्के का धुआं भी शामिल है। इन सब चीज़ों से बच्चों में एलर्जी की अलामात पैदा हो सकती हैं। जिन बच्चों को एलर्जी होती है उन बच्चों के इलाज का सबसे अहम हिस्सा सही और मुकम्मल तशख़ीस है। अगर वालिदैन को शुबा है कि बच्चे को किसी ख़ास चीज़ से एलर्जी है तो वो बच्चे का स्किन टेस्ट करवा कर कन्फर्म कर सकते हैं। इस टेस्ट में एलर्जिन का पानी निकालकर जिल्द के ऊपर वाली सतह पर रख कर जिल्द में एक छोटा सा सुराख कर दिया जाता है। अगर वाकई इस चीज़ या एलर्जिन से बच्चे को एलर्जी है तो वो टेस्ट वाली जगह सुर्ख हो जाती है। जिल्द से किया जाने वाला टेस्ट खून में किया जाने वाले टेस्ट से ज़्यादा जल्दी रिपोर्ट देता है। कई मरतबा डॉक्टर जिल्द में टीका लगाकर भी एलर्जी का टेस्ट करते हैं। जैसे अगर किसी बच्चे को किसी ख़ास कीड़े से एलर्जी है तो डॉक्टर जिल्द के ऊपर की सतह पर इस कीड़े का जहर या वीनम का टीका जिल्द में लगाते हैं और अगर जिल्द पर सुर्ख निशान बन जाए तो इसका मतलब है कि बच्चे को उस ख़ास कीड़े या हशरात जैसे भीड़ या शहद की मक्खी से एलर्जी है। इसके अलावा खून में IgE का लेवल अगर ज़्यादा हो
तो वो भी बच्चे में एलर्जी की निशानी होती है। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद में मौजूद एलर्जी सेंटर में तमाम तरह के टेस्ट किए जाते हैं। बच्चे की एलर्जी की तशख़ीस के लिए इस्लामाबाद एलर्जी सेंटर में रब्ता किया जा सकता है और बच्चे में एलर्जी की वजह क्या है ये जानने के लिए हर तरह की एलर्जी के टेस्ट वहाँ पे मौजूद हैं। जिन वालिदैन को तशवीश है कि बच्चे को किस चीज़ से एलर्जी है और क्या एहतियात करनी चाहिए, तो वो उस जगह से टेस्ट करा सकते हैं। अब बच्चे को किसी भी किस्म की एलर्जी से बचाने के लिए क्या क्या एहतियात की जा सकती है। जब हवा में पोलन ज़्यादा हों और आप इस इलाके में रहते हों जहाँ ग्रीनरी ज़्यादा है, तो बच्चे को सुबह 5 बजे से सुबह 10 बजे तक घर के अंदर ही रखें। अपने घर को ख़ास तौर पर अपने बच्चे के कमरे को मिट्टी और धूल से साफ़ रखें। घर में कालीन, खस, कंबल और कुशन्स का इस्तेमाल कम से कम करें। सर्दियों में कॉटन के कपड़े वाली रज़ाई का इस्तेमाल करें। बिस्तर की चादरें, पर्दे और कपड़ों को गर्म पानी में धोकर धूप में सुखाएं और पर्दों को महीने में कम से कम 1 मरतबा ज़रूर धोएं। कोशिश करें कि कॉटन के पर्दे इस्तेमाल किए जाएं। बच्चों को स्टफ़ टॉयज़ या रुई भरे खिलौनों के बजाय प्लास्टिक या रबड़ के खिलौने खेलने के लिए दें। कमरे की खिड़कियों को खोलने के बजाय एसी का इस्तेमाल करें। जिस जगह पर नमी ज़्यादा हो वहाँ जाने से परहेज़ करें, जैसे बेसमेंट और स्टोर वगैरह। गीले कपड़ों को मशीन में मत छोड़ें। गीले कपड़े फंगस की अफजाइश की बेहतरीन जगह हैं। अगर बच्चे को किसी दवाई या ख़ुराक से एलर्जी हो तो वो दवाई या ख़ुराक दोबारा देने से परहेज़ करें। जिन बच्चों को सांस या आँखों की एलर्जी होती है उनको फेस मास्क और ग्लासेस का इस्तेमाल करवाएं। घरों में परिंदे या बालों वाले जानवर जैसे बिल्ली, कुत्ता, खरगोश और मुर्गी वगैरह रखने से परहेज़ करें। अगर बच्चा गांव में रहता हो तो गंदम की कटाई के औकात में बच्चे को घर के अंदर रखें। बच्चे को सिगरेट या लकड़ी वाले चूल्हे के धुएं से बचाएं। बच्चे की एलर्जी के बारे में बच्चे के स्कूल में ज़रूर इत्तला दें। अगर बच्चे को किसी भी किस्म की एलर्जी हो जाए तो कभी भी ख़ुद से घर में मौजूद दवाइयाँ इस्तेमाल ना करें। बच्चे को डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं और डॉक्टर के मशवरे से ही किसी भी सिरप, गोली या लोशन का इस्तेमाल करें। अक्सर वालिदैन बच्चों में किसी भी किस्म की स्किन एलर्जी के लिए बेटनोवेट का इस्तेमाल करते हैं, जो इंतहाई नुकसानदाह चीज़ है। बेटनोवेट का मुसलसल इस्तेमाल या कुछ अरसे बाद का इस्तेमाल बच्चे में एक ख़ास किस्म की बीमारी कर सकता है जिसे कुशिंग सिंड्रोम कहा जाता है। इस बीमारी की अलामात में बच्चों में मोटापा, शुगर और ब्लड प्रेशर का हाई होना है और इससे बच्चों के गदूद ख़राब हो जाते हैं। अगर ये अलामात बच्चे में पाई जाएं तो ये शदीद ख़तरे की अलामात हैं और बच्चे को फ़ौरन से डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है। इन अलामात में अगर बच्चे का सांस ख़राब हो जाए या सांस में से सीटी की आवाज़ आए, अगर बच्चे का होंठ सूज जाए, अगर बच्चा बोल ना पाए, अगर बच्चे के जिस्म पर धड़प्पड़ की तादाद में इजाफ़ा होता जाए या अगर बच्चे का मुंह और आँखें सूज जाएं, तो बच्चे को फ़ौरन से डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि बाज़ औक़ात बच्चे के जिस्मानी या ज़ाहिरी एलर्जी के अलावा बच्चे के अंदर सांस की नालियों की एलर्जी भी हो जाती है, जिसकी वजह से सांस की नालियों की सोजिश हो जाती है और सांस की नालियाँ तंग हो जाती हैं, जिसकी वजह से बच्चा बाद में या आधे घंटे या 1 घंटे के अंदर कोलैप्स या बेहोश भी हो सकता है। इसलिए अगर ये अलामात पाई जाएं तो बच्चे को फ़ौरन से करीबी अस्पताल की इमरजेंसी में दिखाएं। सब बच्चे बहुत ही प्यारे होते हैं और ये और भी प्यारे लगते हैं जब ये ठीक होते हैं। बच्चों में अगर एलर्जी हो जाए तो बच्चों के डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं ताकि एलर्जी की सही और मुकम्मल तशख़ीस हो सके और बच्चे का इलाज किया जा सके। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।